भाई इधर आओ, आप पीछे बैठो। साइड में बैठो, हाँ ऐसे बैठो, बस इतना ही है, एक बार पकड़ लो। इतने ठंड में तो बुरी लग गई बात से। बहुत ठंड लग रही है। नहीं मैं भी ठीक हूँ भाई। हाँ यार, हाय करो यार, हाथ हिला दो, हाथ कर दो ऐसे ऐसे, हाँ हाथ हिलाते रहो। लगा ले ना दे, लगा रहा है ना, लगा ले, आगे आ रहा है। पकड़ो, बताओ फिर कैसा लग रहा है? क्या फोटो बताओ कैसे ले रहा है? कैसे लग रहा है बता दो। क्या आप अपनी तरफ करो, बोलो यार। यहाँ ठंड बहुत ज्यादा है, हमारी हालत बहुत खराब है। सिबुआ तू यहाँ होता तो सिबुआ का फट जाता है यहाँ पे। काफी ठंड लग रही है यार, बारिश भी हो रही है हल्की हल्की, एंड वेदर इज टू टफ टू स्टे हियर, टू सर्वाइव हियर। हेलो भाई, यहाँ मेरे बड़े भाई की फटी हुई है ठंडक पानी में। दे दो लगा लो लगा लो। यहाँ से दिल्ली का रास्ता नहीं है। दिल्ली फ्रिज बन जाओगे, फ्रिज। पानी नहीं निकाले करके भैया ये लोग आगे आप भी बैठ जाओ, आप भी बैठ जाओ नीचे। मजा है। अंदर बैठेगा भी इसमें, बैठ सकते हैं बैठने में। अच्छा है, ठंडे पानी अच्छा है। कैसा लग रहा है फिर? भाई बड़ा मस्त लग रहा है। बस पानी थोड़ी ठंडी है इसलिए थोड़ी दिक्कत में हम, वरना ऐसे भी थोड़ी दिक्कत में नहीं है, हम बहुत ज्यादा दिक्कत में हैं, बता नहीं सकते अभी हमें क्या क्या महसूस हो रहा है। एक्चुअली हमने पूरी तरह से जींस पहन के रखा है, सो हम तो बस आधी कारण तो आगे वाले से देख के हो रहे हैं। बोलो कैसे बोलो भाई, हम नहीं बोल रहा। हम काफी भीग चुके हैं यहाँ। एक्चुअली हमने बॉक्सर टी शर्ट्स लिया, बनियान लेकर नहीं आए थे, हमने पूरे फुल ड्रेस में। बस हमें नहीं पता था कि हम इतने भीगने वाले हैं, बस एक्चुअली पता था कि एंजॉय होने वाली है, और हमें पता नहीं था कि हम कोई ड्रेस लेके नहीं आए। अब यही ड्रेस है हमारी, पूरी फटी है। अब आगे का यही सोच रहे हैं कि अब कैसे जाएंगे, भीगते जाएंगे या कुछ नया ड्रेस लेना है। यहाँ बहुत खतरनाक है, कान बचेंगे बस इधर तक, कान में जो पानी आ रहा है वो जान पानी है, बाकी बॉडी
आप 3 हो गए, 3 5 6 होते ना 8, फिर मजा मुझे आता, आपको कोई मजा नहीं आता। अरे कोई ना, सबसे लास्ट में होते हैं यहाँ पे, 8 मजा नहीं आता, 3 में मजा आ रहा है। क्योंकि आप लास्ट में होते फिर बहुत में। आज इसमें बाइक में आए हो? बस में, बाइक में? बस में आया, इसलिए फट रही है मनाली जाने में। अब जाम लगता है यार, ट्रैफिक लगता है, यहीं से बस पकड़ लेते हैं, सामान लेके आते हैं। भैया यहाँ से गाड़ी मिल जाएगी, कैब मिल जाएगी, टैक्सी लेके जाने के लिए। टैक्सी में जाके क्या करोगे? जाम होगा तो टैक्सी भी तो उसी रोड से जाएगी। अच्छा, अभी सामान भी होटल में ही है, सब कुछ लेके आना था, यहीं से पकड़ लेना था बस। टाइम कितना है भाई? अच्छा, टाइम तो है अभी बस 5 बजे का ना। आधे घंटे लेट। वैसे अगर ट्रैफिक नहीं लगेगा ना तो 1 घंटे में पहुंच जाएंगे हम मनाली। कितना जा रहा होगा? पूरा ले गया भाई यार। ओ पैर। भाई रिकॉर्ड हो रहा है ना? हाँ, रिकॉर्ड हो रहा। पूरी पड़ गई। भैया आराम से। कैसे रिटर्न का है यार? ऑन द फ्लो जा रहे हैं, देखो डाउन जा रहा फ्लो सारा। भैया तो टैक्सी वहाँ पे आ जाएगी, यहाँ पे आप छोड़ दो।